अब ये बहुत कॉमन कंसर्न होता है पेशेंट्स के पास कि आपको बारी बारी ज़ुकाम हो रही है या सर्दी होती जा रही है, तो दैट chiefly indicates that you have something known as sinusitis. Good morning everyone, I am Dr. Manika Saluja Parekh from Bahara Hospital. I am ENT surgeon in Bahara Hospital. I have about 12 years experience in this field and today we will be talking about sinusitis. अब ये बहुत कॉमन कंसर्न होता है पेशेंट्स के पास कि आपको बारी बारी ज़ुकाम हो रही है या सर्दी होती जा रही है, तो दैट chiefly indicates that you have something known as sinusitis. Now what is sinusitis? Sinusitis होते हैं खाली air spaces which are present just behind our cheeks, between our eyes and in this area. So इसमें कई बार पानी या रेशा भर जाता है. नॉर्मली इसमें हवा रहती है पर कई केसेस में इसमें पानी या रेशा भर जाता है. तो दिस प्रोड्यूसेस बैक्टीरियल इन्फेक्शन इन सर्टन केसेस एंड दिस वी टर्म एज साइनसाइटिस. अब साइनसाइटिस के क्या लक्षण हैं? इसके लक्षण है नेज़ल ब्लॉक, आपके नाक में से गले में रेशा आना, जिसको हम मेडिकल टर्मिनोलॉजी में कहते हैं पोस्ट नेज़ल ड्रिप. अब ये जब रेकरेंट होने लगता है मोर देन 3 months या 6 weeks, देन वी नीड टू विजिट एन ENT स्पेशलिस्ट. जब हमारे पास पेशेंट आता है तो हम दूरबीन से अंदर नाक में देखते हैं. अब ये दूरबीन बहुत पतली होती है, अराउंड 2 mm की होती है, तो जब हम अंदर इसको डालते हैं तो ना आपको पेन होगी, आप काफ़ी कंफर्टेबल रहेंगे. और ये दूरबीन से हम क्यों देखते हैं अंदर? देखने के लिए कि आपकी नाक की हड्डी सीधी है कि नहीं, कोई रेशा तो नहीं है आपके नाक में, कोई पॉलिप्स तो नहीं है आपके नाक में. अगर ये सब चीज़ें हमें दिखती हैं तो हमें सर्जरी के बारे में भी कई केसेस में सोचना पड़ता है. अब किन केसेस में हम सोचते हैं सर्जरी के बारे में, ये एग्जैक्टली डिटर्मिन होता है CT स्कैन के बाद. CT स्कैन पे अगर हमें स्पेशली पॉलिप्स या रेशा दिख रहा है तो हमें सोचना पड़ता है कि हमें सर्जरी करनी पड़ती है. अब इसकी सर्जरी क्या होती है और कब करते हैं? हर केस में हम सर्जरी नहीं करते हैं. द ट्रीटमेंट ऑफ साइनसाइटिस इज चीफली मेडिकल. आपको जो सर्जरी होती है इट इज़ अ सपोर्टिव थिंग जस्ट टू ओपन अप द साइनसेस को खोलने के लिए, जिससे आपकी मेडिसिन जो हैं वो एक्ट कर पाएँ. तो अगर हमने मेडिसिन पहले ट्राई कर ली हैं, समथिंग नोन एज मैक्सिमल मेडिकल थेरेपी, मतलब हम 6 हफ्ते आपको मेडिसिन दे के देखते हैं. अगर उससे आप रिस्पॉन्स कर रहे हैं तो वेल एंड गुड, नहीं कर रहे तो हमें सर्जरी के बारे में सोचना पड़ता है. सर्जरी इसकी होती है फंक्शनल एंडोस्कोपिक साइनस सर्जरी. अब दिस इज़ एन आउट पेशेंट प्रोसीजर. यू डोंट हैव एनी ब्लीडिंग, आपको कोई भी दर्द नहीं होती, कोई ब्लीडिंग नहीं होती. सर्जरी के बाद 1 दिन का आपका स्टे होता है एंड देन यू कैन गो टू द कंफर्ट ऑफ योर होम. अब जब हम सर्जरी करते हैं, कई बार आपकी नाक की हड्डी होती है वो सीधेपन में नहीं होती, वो टेढ़ी होती है, तो हमें उसको भी करेक्ट करना पड़ता है और सीधेपन में लाना पड़ता है. तो उस सर्जरी का नाम होता है सेप्टोप्लास्टी. अगेन इसमें एक छोटा सा पैक होता है आपके नाक में. आप घर जा सकते हैं सेम डे एंड पैक रिमूवल कर दिया जाता है आफ्टर 2 days. दिस इज़ नॉट अ कॉस्मेटिक सर्जरी. कॉस्मेटिक सर्जरी को हम कहते हैं सेप्टोराइनोप्लास्टी. ये अंदर से ही की जाती है एंड इट इज़ कार्डलेस, पेनलेस एंड यू कैन गो टू द कंफर्ट ऑफ योर होम इन 1 or 2 days. Compassionate care, best-in-class cutting-edge medical technology, finest medical minds, patient-centric approach, and accessible healthcare is what defines this biggest hospital of the Tri-City. Bahara Super Speciality Hospital, built over 12 acres, would be having 1,200 beds providing world-class healthcare in the fields of neurosciences, oncology, cardiology and cardiothoracic surgery, urology and nephrology, organ transplant, pulmonology, gastroenterology, orthopedics and joint replacement, critical and intensive care, emergency and trauma, mother and child, cosmetic and maxillofacial surgery, general and laparoscopic surgery, and 30 other specialties and super specialities. Bahara Super Speciality Hospital, situated on NH21 on Kharad-Kurali Highway, is all set to serve its patients.